भगवान श्री कृष्ण कहते हैं, हमारे आसपास जो भी प्राणी और बेजुबान है उनकी मदद ज़रूर करिए, क्योंकि सच्चे इंसान की पहचान अच्छे कर्मों से ही होती है। इसी प्रकार इस भाई ने जाल में फंसे इस छोटे से बच्चे की मदद की और उसे सुरक्षित अपने माँ के पास भेज दिया। यहाँ पर यह हिरन रेगिस्तान में बैठा है, उसे बहुत प्यास लगी है। इस भले आदमी ने इसे पानी पिलाने की कोशिश की, लेकिन इसे खुद की आंखों पर विश्वास नहीं हो रहा था। लेकिन थोड़ी ही देर में इसने पानी पी लिया। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर करें।